फ्रेंड्स, आप सर्दी, खांसी, बुखार ये तीनों है तब इसमें मेडिसिन आपको लेनी है। मोन्टीना एल टैबलेट 5, एजिथ्रल 500 mg 5 टैबलेट, डोलो 650 10 टैबलेट, पैंटो 40 5 टैबलेट। पैंटो 40 1 टैबलेट डेली, मोन्टीना एल टैबलेट 1 टैबलेट रात में, डोलो 650 1 टैबलेट सुबह शाम और एजिथ्रल 500 mg 1 टैबलेट डेली। ग्रिलिंटस सिरप आप 7.5 ml सुबह शाम लें, आपको सर्दी, खांसी, बुखार ये तीनों ठीक हो जाएगी। धन्यवाद।